directors. Yeah. What are the things they should do? And what is it they should not do, actually? Well, firstly, I would say that this is a great platform because जैसे कि हम सभी लोग यहाँ बैठे हैं and hats off to Hitesh and Harvijay जी जिन्होंने ये concept खड़ा किया because digital is going to be the future, is the future and it is going to be the biggest future. तो this is a great opportunity for every musician, artist, I would say artist basically. हाँ जहाँ तक music का सवाल है तो music is always from the heart, from the soul, you know. तो मैं यही कहूँगा कि try to touch souls of the judges, of the audience, and if you do that, I'm sure you'll be in the top 20 and top 4 as well, and you can of course win this great show. Music in your blood, but it was not easy. So tell us about how it was not easy for you, so they don't think it's like they aren't the only ones. Well, see, easy तो कुछ भी नहीं है दुनिया में. किसी भी प्लेटफॉर्म पे कोई भी चीज इजी होती नहीं है. एज रश्मि सेड, एज सर सेड कि मेहनत आपके हाथ में सिर्फ मेहनत है. लक इज ऑल अप टू द ऑलमाइटी, वो उनके ही लिए छोड़ देते हैं. गिव योर बेस्ट शॉट, बहुत सारी मेहनत करिए, लगन से करिए, ट्राई टू टच द हार्ट एंड द सोल एंड यू विल बी द विनर फॉर श्योर. द कॉम्पिटिटर्स शुड डू टू टच पीपल्स सोल्स. The good thing we have for the singing, we have two categories. We have the solo singers and also the group category also. So there'll be top 40. And if you say singing from the soul, I mean, music itself is straight from the heart. And if you get to touch someone's heart through your singing, through your music, through your dancing, through your acting, everything in fact, there is nothing like it. I think that is the key to be a winner in this. It's definitely acquired talent. मतलब बचपन से मैं थोड़ा गुनगुना रही थी. डांसिंग का भी ज़्यादा शौक था, एक्टिंग का भी कीड़ा था और सब कुछ कर रही थी और सब साथ साथ में I was singing a lot more than the other stuff, so I stuck to singing. आपको क्यों लगता है कि इस शो में आपने पार्टिसिपेट करना वर्सेस कोई रियलिटी शो में करना? इसलिए लगता है क्योंकि समझ लो कि मुंबई में है तो बड़ी बड़ी लाइन लगती है. छोटे से छोटा बंदा 5-6 हज़ार रुपये, उसके लिए बहुत बड़ी चीज़ है. तो इस शो में वो घर बैठे ये पैसे भी सेव कर सकता है और अपना टैलेंट भी दिखा सकता है. दैट्स व्हाई. थैंक यू. सो आप बताइए कि हर बाप को आप क्या एडवाइस देंगे इस शो के बारे में? As soon as they grow 14 plus, they can apply on House of Performance. So that is what we are looking at. So the vision is that as soon as they are 14, House of Performance will give you a platform. Please enroll in that, and we'll be there for them. The father is going to be for all the children. You've been teaching all kinds of youngsters from, I think, all of them from here to here are all under you, and you're still younger than all of them. So I think you're the one. Well, I can't give you any more advice. I think everybody has really put in all the key elements, and like I said, you need passion. But you know, it's really the your 100% of your wanting to do it. Wo junoon hona bahut zaruri hai. Jab junoon hoga, automatically you will try your best, and then of course, top 20 ho jayenge, 4 aa jayenge, like you said, next season. So you have to have the junoon. You know, when I started with Indian Idol, jab maine पहला किया था, फर्स्ट वन, यू नो, अभिजीत साहब, जो भी जुनून था कि मैं गाना ही है और मुझे विन करना ही है और किसी हालत में. टुडे यू सी अ सिंगर लाइक के, सो आई इंट्रोड्यूस के एज अ यंग सिंगर और वो गाने बिकॉज ही यूज टू कम टू मी से सर मेरा एल्बम करते हैं, प्लीज़ मेरा एल्बम दीजिए. वो उस टाइम बिजी थे लेकिन हो गया, एल्बम कर लिया. लेकिन वो जुनून में जो यारो दोस्ती गाना बन गया. आज आप कोई भी कॉलेज में जाओ 2018 में, एवरीबडी सिंग्स इट लाउडर देन आई डू. तो इट इज बिकॉज ऑफ द पैशन एंड द जुनून, वही रहेगा. सो ऑल द आर्टिस्ट शुड हैव जुनून, आई फील दैट्स मोस्ट इम्पोर्टेंट. सो दैट्स द लवली थिंग अबाउट बीइंग ऑल फ्रेंड्स, ऑल फ्रॉम द एंटरटेनमेंट फ्रेटर्निटी. और जो एंटरटेनमेंट में नहीं है वो आई थिंक पीपल शुड स्टे फ्रेंड्स, दे शुड हैव नो लाइफ विदाउट फ्रेंड्स. माइक दो, माइक दो.
रिस्पॉन्स है, तो आपने जब शुरुआत की थी आपको कितनी मुश्किलों का सामना करना पड़ा था, अगर इस बारे में कुछ शेयर करना चाहते हैं? किस चीज़ के लिए? सर डांसिंग के लिए। और देखिए मेरी जर्नी बहुत लंबी है, मुझे लगता है इनके लिए 10 सीजन भी कम पड़ेंगे, जनरली बता रहा, क्योंकि आई स्टार्टेड एज अ जूनियर आर्टिस्ट एज ऑफ 13। 13 साल की उम्र में जूनियर आर्टिस्ट था, 15 साल की उम्र में ग्रुप डांसर था, 17 साल की उम्र में असिस्टेंट कोरियोग्राफर था कमल मास्टर जी के पास, और 19 साल की उम्र में मैं इंडिपेंडेंट कोरियोग्राफर था, और मुझे अभी कम से कम 32 ईयर्स हो गए इंडस्ट्री में, और बहुत लंबी जर्नी थी। और मेरे फादर बहुत बड़े डांसर थे, कृष्णा गोपी, जो इनके डैडी के साथ ग्रुप डांस में काम करते थे, पीएल राज मास्टर जी के साथ, मैंने राज्य के साथ भी बहुत काम किया। तो देखिए मुसीबतें तो बहुत थी, लेकिन करना था, क्योंकि एक ख्वाब था मेरा, नहीं मेरे पिताजी का, कि उनको कुछ बनना था। जब मैं 10 साल का उनकी डेथ हो गई, उसके बाद वो ख्वाब मैं लेके आया हूँ यहाँ पे कोरियोग्राफर का, वही कंप्लीट कर रहा हूँ, अभी तक ऐसा लगता नहीं पूरा हुआ, कोशिश ही कर रहा हूँ। कपड़े दिखे ना चेंजिंग, बाकी तो वही, दिल से वही सब कुछ, कपड़े बदलते, पहले पुराने जमाने बाल लंबे होते थे, अभी छोटे हो गए और अलग अलग स्टाइल हो गया, लेकिन दिल से तो वही, अंदर से वही सब चीज़ें मैं, जो आज से 30 साल पहले कोरियोग्राफी कर रहा था, चाहे वो घातक का गाना हो, मारा रे, छम्मा छम्मा हो, या आज का चिकनी चमेली हो, वही है, सिर्फ अंदाज बदल गया है, नया तरीका हो गया है, नया स्टाइल हो गया है, टेक्निक नई स्टाइल हुई, अभी भी स्ट्रगल ही कर रहा हूँ, सीख ही रहा हूँ, इसलिए मैं गुरु नहीं बन पाया, अभी तक स्टूडेंट ही हूँ, कोशिश यही करता हूँ कि जिंदगी भर स्टूडेंट ही रहूँ। गणेश सर, जैसा आपने बोला कि डिजिटल जो प्लेटफॉर्म है वो बहुत ज़्यादा मौका दे रहा है, हाल ही में हमने देखा मध्य प्रदेश के एक प्रोफेसर को जिन्होंने डिजिटली बड़ा धमाल मचाया, डांस उनका बहुत है, आपने वो देखा, आपका क्या? और खास करके वो गाना कमल जी का ही था, इसलिए मैं से ना मीना से ना साथी से मैं जरूर पूछ सकता हूँ, मुझे प्यारे भाई गोविंद जी का गाना है, और कमल जी ने किया था मनाली में। देखिए क्या है कि मुझे ये नहीं पता कब किसको क्या पसंद होगा, जब जिसको जो चीज़ पसंद आ गई, आप लोगों ने पब्लिक ने उसको लाइक किया, उठाया, वो मतलब बहुत ही प्यारी चीज़ थी, और उन्होंने बहुत ही दिल से डांस किया, उसके बाद उन्होंने कोशिश की वापस घर में करने के लिए, वैसे नहीं हुआ, उन्होंने जो शादी में किया वो इतना जान लगा किया, बहुत ही प्यारा किया, मैंने कम से कम 100 बार देखा उनको, उनके एक्सप्रेशन, वो वही चीज़ जो हम लोग करते हैं और वही चीज़ आम इंसान करता है, और मेरी कोरियोग्राफी वही होती है जो आम इंसान करते हैं, चाहे वो ततर ततर कर लो, मल्लारी कर लो, खली वली कर लो, या जो भी गाना कर लो, हवन कुल कर लो, तो वो आम इंसान जो स्टेप करता है मैं वही करता हूँ, इसलिए मुझे अभी तक पता नहीं चला कि मेरे डांस का फॉर्म क्या है, जेन्युइनली बता रहा हूँ। लेस्ली सर, जैसा गणेश ने कहा कि चीज़ों की रिकॉल वैल्यू का आपको पता नहीं चलता, क्या मानते हैं कि डिजिटल में, और आप लोगों ने तो वक्त पे हिप हॉप को इस तरह बढ़ाया, आज क्या चीज़ें हैं जो ज़्यादा डिजिटली चलने वाली हैं म्यूजिक के लिहाज से? पहले तो मतलब डिजिटल नहीं था, तो उस टाइम टीवी थी, टीवी पे एमटीवी चैनल भी जो भी है, ऐसे बॉलीवुड से अलग म्यूजिक स्टाइल, वो सब वो दोनों चैनल पे ज़्यादा चलते थे, वहाँ से स्टाइल शुरू हुआ है। अब जो डिजिटल आ गया, अभी किसी के हाथ पे कुछ भी नहीं है, जिसके पास पैसा है वो प्रमोट करता है, लेकिन सही बात जो है कि जो असली आर्ट है वही वायरल जाता है। हाँ बहुत है यहाँ पे, बोलिए सर। गणेश जी, हाँ, कोरियोग्राफर तो आपको देखते ही आ रहे हैं, हाँ जी, बीच में कभी कभी आप एक्टिंग का भी शौक लगा देते हैं, हाँ, का तो अभी सुना था बीच में कुछ मतलब तरीके से योजना बंद आप अपने आप को इंट्रोड्यूस करने वाले हैं एज एन एक्टर, तो हो गया वो एयरपोर्ट पे, किसी ने आपके एक बंदे ने यूट्यूब पे छाप दिया, मैं बहुत छुप रहा था कि मैं कुछ ऐसे दिख गया हूँ, लेकिन कुछ हुआ नहीं, तो आप बता दीजिए ना। नहीं ऐसा कुछ भी नहीं है,
मुझे तो चेहरे से अभी भी वैसे ही लोग समझते हैं, मैं बहुत कोशिश करता हूँ कि ऐसे कहीं से निकल जाऊं, लेकिन सामने आते और ऐसे करते आपको कहीं देखा है? हाँ, बोला नहीं आप गणेश हेगड़े, नहीं गणेश आचार्य, नहीं नहीं आप अहमद करने, नहीं गणेश आचार्य, ऐसे बोल बोल के तो और कोशिश जारी है। मैं थोड़ा सा बीच में भी थोड़ा बीमार हो गया था, लेकिन मैं कोशिश और कर रहा हूँ कि और पतला हूँ, जिससे मैं और 15 साल काम कर सकूँ बस। My question to judges is, आजकल reality shows होते हैं जो satellite channels के, reality कम होती है, show ज्यादा होता है, यहाँ पे क्या कुछ देखने को मिलेगा? देखिए ये डिजिटल है, यहाँ पे जैसे एक कहा इन्होंने कि एक वायरल हुआ वीडियो जिन्होंने गाना किया हमें, ये वही मौका है जहाँ पे अपना टैलेंट फर्स्ट वीडियो पे रिकॉर्ड करो, भेज दो, ये वीडियो पे जाके हम तक आएगा और हमको जो बेस्ट लगेगा हम उसमें से उसको 20 best 20 चूज करेंगे और हर जजेस के पास चार चार आएंगे उसमें से। तो यही मौका है कि आप अपना टैलेंट, और इतना भी कह दूं कि दिस इज फर्स्ट इम्प्रेशन एंड लास्ट इम्प्रेशन, आपका फर्स्ट वीडियो है जो आपको एक मौका देगा जहां पे आपको एक बहुत बड़ा प्लेटफॉर्म मिलेगा। मैं खुद कर रहा हूँ मेरे गाने, मैंने जुड़वा 20 साल पहले की थी, अभी वापस की है। हाँ, एक दो दिन देखिए, पता नहीं, मैंने तो बहुत कोशिश की मैं अच्छा करूँ, लेकिन देखिए क्या है, गोल्ड इज गोल्ड, हम तांबा है, कितना भी कर ले घर ले गोल्ड नहीं बन सकते। वो जो था, हम लोगों ने बेस्ट, मैंने जैकलिन ने बेस्ट करने की कोशिश की थी, मेरे लिए बहुत टेंशन की बात थी क्योंकि सरोज जी ने किया था वो गाना और उस गाने में मैं ग्रुप डांसर था एक दो तीन में, और उसके अलावा अहमद खान डायरेक्टर, मैं कोरियोग्राफर, तो बहुत टेंशन में मैंने वो गाना किया, पसंद आया मैंने अपने तरफ से 100% किया जितना किया।